हेलो दोस्तों, आप सबका स्वागत है आपके अपने चैनल हेल्थ टिप्स हिंदी में। दोस्तों, आज मैं आप सबके लिए एक बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक लेके आई हूँ। आज मैं आपको बताने वाली हूँ हर तरह के बुखार का रामबाण नुस्खा। आइए जानते हैं इसके बारे में। आज मैं आपको एक ऐसा काढ़ा बनाना सिखाऊंगी जिसकी मदद से चाहे कैसा भी बुखार क्यों ना हो, कफ हो, खांसी हो, सबसे आप छुटकारा पा सकते हैं। इस बदलती मौसम में सभी को जुकाम, खांसी और बुखार की परेशानी हो जाती है और ये नुस्खा आपके हर तरह के बुखार में, जुकाम, खांसी और कफ में आपको राहत दिलाएगा। तो आइए जानते हैं क्या है ये नुस्खा। इस उपाय को करने के लिए आपको चाहिए तुलसी के पत्ते और काली मिर्च। आपको चाहिए लगभग 10 पत्ते तुलसी के और करीब 7 काली मिर्च। अब तुलसी और काली मिर्च को अच्छी तरह पेस्ट बना लें और इसे 50 ml पानी के साथ मिक्स कर लें और जिन्हें भी ये सर्दी, खांसी, जुकाम या बुखार की समस्या है उन्हें पिला दें। ऐसा करने से चाहे कैसा भी बुखार हो वो ठीक हो जाएगा। अगर आपके गले में कफ जमा हुआ है तो वो भी साफ हो जाएगा। अगर आप सर्दी या बरसात के मौसम में इसका सेवन कर रहे हैं तो आप पानी की मात्रा को 2 गुना कर दें। जैसे मान लीजिए कि आपने 50 ग्राम पानी लिया था तो आपको सर्दियों के दिनों में आपको 2 गुना करना है, यानी 100 ml आपको करना है इसका। अब इस पानी में तुलसी, काली मिर्च को दोनों को कूट कर अच्छे से उबाल लें और तब तक उबालें जब तक पानी आधा ना बच जाए। इसके बाद इस पानी को गर्म गर्म ही पिलाएं, जैसे कि हम चाय पीते हैं। और फिर इसे पीने के बाद आप अपनी बॉडी को अच्छी तरह ढक कर सो जाए। अगर आप दिन में इसे 2-3 बार लेंगे तो ऐसा करने से फ्लू, सर्दी का जुकाम, मलेरिया, बुखार, इन सब की समस्याओं से आपको बहुत ही राहत मिल जाएगी। ये नुस्खा एक रामबाण की तरह काम करता है और आपको कोई भी सर्दी जुकाम है तो आपको दवा लेने की जरूरत नहीं है। आप इसे यूज कीजिए, ये बहुत ही अच्छा है और आपके कफ को बहुत जल्द खत्म कर देगा। अगर किसी बच्चे को बुखार है तो बच्चे को इसकी आधी मात्रा देनी चाहिए। 12 से 14 साल के बच्चों तक के लिए 4 तुलसी के पत्ते और 4 काली मिर्च की मात्रा ही देनी है। अगर आपको इसका टेस्ट अच्छा ना लगे, कड़वा लगे, तो आप इसमें थोड़ा सा मिश्री मिला सकते हैं। इसके अलावा आपको जुकाम या खांसी है तो ऐसे में पानी को उबाल कर पीजिए, ये आपके लिए बहुत ही अच्छा होगा। और आप पूरे दिन गर्म पानी का ही सेवन करें। पानी को तब तक उबालें जब तक पानी में बुलबुले ना आने स्टार्ट हो जाए। फिर उस पानी को आप अपने कफ, खांसी, बुखार में पीजिए। ऐसा करने से आपका बुखार, कफ, खांसी बहुत जल्द और जड़ से खत्म हो जाएगा। दिन में कम से कम 2-3 बार उबला हुआ पानी जरूर पिए, ये बहुत ही इफेक्टिव है। ये छोटे छोटे उपचार करके आप कफ और बुखार की प्रॉब्लम को दूर कर सकते हैं। उम्मीद करती हूँ दोस्तों कि आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक करें, कमेंट करें। अगर आप हमसे कुछ पूछना चाहते हैं या फिर आप किसी परेशानी का हल ढूंढ रहे हैं तो आप हमें कमेंट बॉक्स पर कमेंट कर सकते हैं। दोस्तों, हमारे चैनल हेल्थ टिप्स हिंदी को सब्सक्राइब करना ना भूलें। हम फिर मिलेंगे आपकी प्रॉब्लम हमारी सॉल्यूशन के साथ। मैं आऊँगी रोजाना नए नए घरेलू उपचारों के साथ, जिससे आप अपनी परेशानियों को दूर कर सकते हैं। तब तक के लिए फिट रहें, हेल्दी रहें, खुश रहें। थैंक यू।